क्या आपने कभी सोचा है, छींक आते ही पूरा शरीर हिल क्यों जाता है? असल में छींक हमारे शरीर का सुपर सिक्योरिटी गार्ड है। जब धूल, धुआं, बैक्टीरिया या तेज खुशबू नाक के अंदर जाती है, तो नाक के अंदर मौजूद नर्व सेंसर्स तुरंत दिमाग को मैसेज भेजते हैं, अलर्ट, गंदगी अंदर घुस गई। फिर दिमाग फेफड़ों को ऑर्डर देता है, हवा फुल पावर से बाहर फेंको। और बस, छींक। 200 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से हवा बाहर निकलती है और गंदे कण बाहर उड़ जाते हैं। इसलिए छींक बीमारी नहीं, बल्कि शरीर का सेल्फ क्लीन सिस्टम है। तो अगली बार छींक आए, डरना नहीं, समझ लेना बॉडी सफाई कर रही है।